सवाल कर दिया एक मजहबी स्कॉलर को कि आपके तीन खुदा है। वो कहने लगा आपके ना तीन खुदा है आप तीन खुदाओं को मानते हो तो वो जो मजहबी स्कॉलर था वो कहने लगा माज़ल्ला जनाब ये आप क्या कह रहे हैं हमारा एक खुदा है और हम एक ही खुदा को मानते हैं वो कहने लगा नहीं आपके खुदा तीन हैं और आप तीन खुदाओं की इबादत करते हो माज़ल्ला और बड़ी सोचने वाली बात है उसने ये जो बात की ना सोचने वाली बात है तो फिर वो जो मजहबी स्कॉलर थे जो मुसलमान था वो पूछने लगा भाई कैसे तो वो कहने लगा एक खुदा की आप इबादत करते हो रमज़ान शरीफ में एक खुदा की इबादत करते हो आप ईद की नमाज पे और एक खुदा की आप इबादत करते हो पांच वक्त की नमाज़ों में फिर वो उसने इससे भी बड़ी हैरान कन बात कर दी वो कहने लगा कि जो ईद का खुदा है जिस खुदा की आप ईद पे इबादत करते हो वो शायद सबसे तगड़ा है सारे बंदे पहुँचे होते हैं फिर उसके बाद दूसरे नंबर पे आ गया रमज़ान शरीफ रमज़ान शरीफ में उससे बदरे कम हो जाती है तो वो खुदा जो है ना वो माज के कुछ कम ताकत रखता है और जो पाँच वक़्त की नमाज़ की इबादत जिस खुदा की करते हो शायद उसके पास तो कुछ है ही नहीं उस वक़्त तो कोई जाता ही नहीं है अगर देखा जाए तो बात उसकी सोचने वाली है कि तो उसने गलत बात है कुफ्रिया कलिमात है लेकिन सोचने वाली है कि क्या हमारी हालत इस तरह नहीं है क्या हम आज इस तरह नहीं बन चुके हैं क्या मस्जिदें हमारी रमजान मुबारक के लिए बनाई गई थी क्या हमारी मस्जिदें सिर्फ और सिर्फ़ ईद नमाजों के लिए बनाई गई थी वो ईद जो वाजिब है उसके लिए भाग रहे हैं हम कारोबार छोड़ है और इतना आवाम आ जाती है कि भाई जगह कम पड़ जाती है वसाइल नहीं होते आवाम गलियों में खड़ी होती है ईद नमाज की जगह नहीं मिल रही और जो वाजिब है उसके पीछे इतना भाग रहे हो और जो फर्ज है उसको भूले बैठे हैं फर्ज के लिए टाइम नहीं है हमारे पास है तो क्या हमने मरना नहीं क्या हमने इस दुनिया को छोड़ कर जाना नहीं क्या हमसे पूछा नहीं जाएगा हाँ बंदे बता तुझे वक्त मिला था तो जब बोलत मिली थी पांच वक़्त आवाज़ लगती थी तो फिर भी मेरी बात आवा नहीं आता था तो किस कामयाबी के पीछे भागता रहा तो किस राज़ के पीछे भागता रहा ओ भाई इस वक्त ना हमारे दरमियान और जानवर के दरमियान कोई फ़र्क नहीं रह गया नकद इंसान फी अहसन तकवीम इसका मतलब ये था कि इंसान को खूबसूरत बनाया गया और तकवीतदार बनाया गया इसका मतलब ये था कि वो अल्लाह की इबादत करता है बाकी तो हमारा सिर्फ़ जानवरों से जनाब डिफरेंट इसी बात में आता है कि वो हर काम करते हैं वो इबादत नहीं कर सकते जैसे हम करते हैं वो मसाजिद में नहीं आ सकते न हमने आना है सिर्फ ये हमारा जनाब एक दूसरे के मुतजाद है जो तो काम बाकी तो सारे बराबर हैं खा वो भी रहे हैं खा हम भी रहे हैं एन जी हर चीज़ हो रही है सो भी रहे हैं वो हम भी सो रहे हैं चल फिरते हैं वो भी चलते हैं हम भी चलते फिरते हैं फ़र्क तो कोई ना रखा ना। तो ये फ़र्क मिटाया किसने हमने नमाज कुरान को भुला कर जब अल्लाह रब्बुल से दिलशाद फरमाता है कि मुझ पर तवक्कल करो मुझ पर भरोसा करो हैं अल्लाह रब्लिज़त तो उस जान उस परिंदे को भी दे देता है कि परिंदा सुबह जब उठता है ना तो उसकी चोंच खाली होती है और ना ही उसकी कोई दुकान है ना उसका कोई ठेला है ना ही उसका कोई कारोबार है ना कि उसके कोई खरीदार है कस्टर कुछ भी नहीं है लेकिन उसको भरोसा है अल्लाह पर सुबह निकलता है अल्लाह पर भरोसा करके जब वापस आता है ना तो अपनी चोंच में अपनी खुराक लेकर आता है परिंदे उठते तो भूखे गए लेकिन सोते हैं पेट भर के और हमारा भरोसा नहीं है कारोबार है हमारा दुकानें हैं हमारी ख़रीदार भी हैं हमारे ठेले भी हमारे हैं दुकानें भी हैं लेकिन उसके बावजूद भी हम जलील रसवा क्यों हो रखे हैं क्योंकि हमें अल्लाह पर तवक्ल नहीं रखा हमें भरोसा नहीं रखा जब अल्लाह ताला ने इशाद फरमा दिया मैं तबक्ल अल्लाह फाहबू क्या बंदे अल्लाह पर तो तो जिस शख्स ने अल्लाह पर तवक्ल किया भरोसा किया फाह हुआ हस को, पस वो खाले के कायन उसको काफ़ी हो गया और भाई तवक्ल करके तो